وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون وقال الله عز وجل يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا وقال الله عز وجل يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفقه ونفسه بسم الله الرحمن الرحيم وأنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت فيقول رب لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق وأكن من الصالحين عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم قال الله عز وجل أنفق يا ابن آدم أنفق عليك رواه البخاري. تمام تعریفیں بزرگی اور بڑائی حمد و ثنا اللہ رب العالمین کے لیے لائق اور زیبا ہے جس نے اس عظیم کائنات کو پیدا کیا جس نے ہم سب کو رمضان جیسی بابرکت ساعتیں نصیب فرمائی اور اس سے بڑھ کر رمضان کے مہینے میں جمعہ جیسا موقع اللہ رب العالمین نے ہمیں ہماری زندگی میں ایک اور مرتبہ فراہم کیا جس پر ہم اللہ رب العالمین کا کثرت سے زیادہ شکر گزار ہونا چاہیے. صلاۃ و سلام ہو آخری نبی حضرت محمد مصطفیٰ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر جن کی کوششوں سے جن کی محنتوں سے الحمدللہ آج ہم اسلام کے سائے میں زندگی بسر کر رہے ہیں. محترم سامعین رمضان کا مہینہ یہ نیکیاں کمانے کا مہینہ ہے اپنے ایمان کو بڑھانے کا مہینہ ہے ہمارے اعمال نامے میں زیادہ سے زیادہ اچھے اعمال کا اضافہ کرنے کا مہینہ ہے. رمضان کا مہینہ جیسے ہی آتا ہے رمضان کے مہینے میں جیسے ہی ہم داخل ہوتے ہیں بہت سارے عبادتیں کرتے ہیں روزوں کا اہتمام ہوتا ہے قیام اللیل میں بہت دیر تک اللہ رب العالمین کے سامنے کھڑے ہو کر ہم عبادتیں کرتے ہیں نماز پڑھتے ہیں ذکر اذکار کا اہتمام ہوتا ہے دعاؤں کا اہتمام ہوتا ہے یہ ساری عبادتیں جہاں ایک جگہ ہیں وہیں رمضان جیسی بابرکت مہینے میں ایک اور اہم عبادت ہے وہ ہے صدقہ اور خیرات کا اہتمام کرنا. بزرگان دین
محترم سامعین، میں نے آپ کے سامنے سورۃ المنافقون کی ایک آیت تلاوت کی. اللہ رب العالمین فرماتے ہیں وَأَنفِقُوا مِمَّا رَزَقْنَاكُمْ مِنْ قَبْلِ أَن يَأْتِيَ أَحَدَكُمُ الْمَوْتِ. لوگو تم اللہ کے راستے میں خرچ کرو، مِمَّا رَزَقْنَاكُمْ جو ہم نے تمہیں عطا کیا ہے، جو مال و دولت، جو مال، جو پیسہ ہم نے تم کو عطا کیا ہے اس میں سے خرچ کیجئے. مِنْ قَبْلِ أَن يَأْتِيَ أَحَدَكُمُ الْمَوْتِ تم میں سے کسی کو موت آنے سے پہلے تم اللہ کی راہ میں خرچ کرتے رہو. ایسا نہ ہو کہ موت کی دہلیز پر پہنچ جائیں، ملک الموت ہماری دروازے کو دستک دینے لگے اور اس وقت میں یہ خواہش اظہار کریں میں صدقہ کروں گا. ایسا ہی ہوگا، قرآن ذکر کرتا ہے جو سکرات کی حالت میں ہوتا ہے وہ اس وقت تمنا کرے گا، کہے گا فیقول ربی، اے میرے پروردگار، اے میرے رب، لولا اخرتنی الى اجل قریب، کچھ تو مہلت دے دیں یا اللہ، کچھ ٹائم دے دیں، کچھ وقت دے دیں، میں صدقہ کر دوں گا. فاصدقہ، میں صدقہ کر کے آ جاؤں گا، یا اللہ مجھے تھوڑا سا وقت دینا. نہیں ہوگا. ملک الموت جب آ جائے تو اس کے بعد تو وقت ہی نہیں رہتا ہے. میرے بھائیوں، زیادہ سے زیادہ موقع پا کر رمضان جیسا اتنا بڑا آفر ہمارے پاس آنے کے بعد بھی اگر ہم صدقہ اور خیرات میں آگے نہ آئے تو یہ ہماری سب سے بڑی محرومی ہے. اسی طریقے سے ہمارے پیارے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم صدقے کے معاملے میں کیسے تھے؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں فرماتے ہیں ابن عباس رضی اللہ عنہ حدیث کے راوی ہیں، کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اجود الناس. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سب سے زیادہ سخی تھے، سب سے زیادہ سخاوت کرنے والے تھے، سب سے زیادہ خرچ کرنے والے تھے. اور یاد رکھیے، سنیے، وکان اجود ما یکون فی رمضان، اور جیسے رمضان کے مہینے میں داخل ہو جاتے ہیں تو اللہ کے رسول حین یلقاہ جبرین، جبریل علیہ السلام سے جب اللہ کے رسول کی ملاقات ہوتی، ویسے رمضان ہو کے غیر رمضان جبریل علیہ السلام سے ملاقات کرتے، جب رمضان کے مہینے میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جبریل علیہ السلام سے ملاقات کرتے تو اس وقت میں رمضان جیسی بابرکت مہینے میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم عام دنوں سے زیادہ رمضان کے مہینے میں خرچ کیا کرتے تھے. اور اسی طریقے سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں فرمایا جاتا ہے، یہ کہتا ہے فَلَرَسُولُ اللَّهِ صلی اللہ علیہ وسلم اَجْوَدُ بِالْخَيْرِ مِنَ الرِّيحِ الْمُرْسَلَةِ. اللہ اکبر، اللہ کے رسول تیز آندھی سے زیادہ اللہ کے رسول خرچ کیا کرتے تھے، سخی تھے، سخاوت کرنے والے تھے. تو ہم بھی نبی کی امتی ہیں، ہم کو بھی چاہیے کہ صدقہ و خیرات میں آگے بڑھ کر آنا چاہیے. میرے بھائیوں، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو ہم فالو کرتے ہیں، نماز میں فالو کرتے ہیں، جیسے اللہ کے رسول پڑھے ویسے ہی پڑھتے ہیں نا، تو اسی طریقے سے صدقہ کے بعد میں بھی، صدقے کے ٹاپک میں بھی ہم اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے اسوہ اور نمونہ کو ویسے ہی فالو کرنا چاہیے. دیکھیں، ماہ رمضان کی برکات سے فائدہ اٹھانے کے لیے اس ماہ مبارک میں دل کھول کر صدقہ و خیرات کا اہتمام ہونا چاہیے. صدقہ و خیرات کا مطلب اللہ کی رضا، اللہ کی رضا کے لیے فقراء و مساکین، یتیموں، بیواؤں، معاشرے کے معذور اور بے سہارا، مجبور، لاچار افراد کی ضروریات پر خرچ کرنا چاہیے. بے لباسوں کو لباس پہنانا، بھوکوں کو کھانا کھلانا، انہیں راشن فراہم کرنا، بیماریوں کا علاج کرانا، یتیموں اور بیواؤں کی سرپرستی کرنا، معذوروں کا سہارا بننا، مقروضوں کو قرض کے بوجھ سے نجات دلانا، اس طرح کے دیگر افراد کے ساتھ تعاون و ہمدردی کرنا. دیکھیں میرے بھائیوں، ہم یہ چاہتے ہیں کہ ہماری زندگی میں برکت آئے، ہم یہ چاہتے ہیں کہ ہمارے مال میں، ہماری دولت میں بڑھوتری آئے، اللہ ہم پر خرچ کرے، اللہ ہم پر برکتیں نازل فرمائے. تو حدیث قدسی ہے، سنیے،
अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, इस हदीस के रावी अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह अन्हु हैं, अल्लाह तबारक व तआला फरमाते हैं, قال الله عز وجل انفق يا ابن آدم انفق عليك, आदम की औलाद तुम खर्च करो, तुम अल्लाह के रास्ते में खर्च करो, अल्लाह तुम पर खर्च करेगा। तुम लोग अगर ये चाहते हैं कि अल्लाह तुम्हारे ऊपर खर्च करे तो तुम अल्लाह के रास्ते में खर्च करो, जैसा एक्शन होगा वैसा ही रिएक्शन भी होगा। तो मेरे भाइयों, जब हम खर्च ना करें और अल्लाह ताला से ये उम्मीद रखें, ये तमन्ना रखें कि अल्लाह हमको देता रहे, ऐसा नहीं होगा। हम खर्च करें, अल्लाह भी हमें नवाजेगा। और इसी तरीके से एक और हदीस सुनिए, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, अल्यदुल उल्या खैरुम मिन अल्यदिस सुफला, देने वाला हाथ, ऊपर वाला हाथ बेहतर है नीचे वाले हाथ से। अल्लाह तबारक व तआला हमें मालदार बनाए हैं, अहले सरवत है, मालदार है, अल्लाह ताला दौलत से माला माल किए हैं, तो हमें चाहिए कि हम हमेशा देने वाले रहें, ना कि लेने वाले। मेरे भाइयों, ज्यादा से ज्यादा सदका और खैरात का एहतिमाम होना चाहिए। और इसी तरीके से देखिए, फरिश्तों की दुआ के मुस्तहिक बनना चाहते हैं। फरिश्ते जो कि नूरानी मखलूक हैं, वो अल्लाह तबारक व तआला की कभी नाफरमानी नहीं करते। ऐसे नूरानी मखलूक आपके हक में दुआ करें, अगर ये चाहते हैं ना, तो आप दिल खोल कर सदका और खैरात करें। क्या होता है, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, इस हदीस के रावी अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह अन्हु हैं, मा मिन यौमिन युस्बिहुल इबादु फीही इल्ला मलकान यंज़िलान, कोई भी दिन ऐसा नहीं होता, कोई सा भी दिन ऐसा नहीं होता जिसमें दो मलाइका, दो फरिश्ते आसमान से नीचे ना उतरते हो। हर दिन दो फरिश्ते आसमान से नीचे उतर कर आते हैं। क्या कहते हैं, फयकूलु अहदुहुमा, जो बंदे अल्लाह रब्बुल आलमीन उन्हें माल और दौलत से नवाजे हैं, उस माल के जरिए से अल्लाह की राह में खर्च करते हैं ना, ऐसे लोगों के हक में फरिश्ते दुआ करते हैं। क्या दुआ करते हैं, अल्लाहुम्मा आती मुनफिकन खलफा, या अल्लाह ये जो बंदा है तूने इसे जो माल अदा किया है, तेरे माल के जरिए से ये बंदा सदका और खैरात किया है, इस वजह से कि इसके माल दौलत में तो बरकत नवाज, तो बरकत अता फरमा। अल्लाह रब्बुल आलमीन, अल्लाह के फरिश्ते ये दुआएं करते हैं। हाँ, इसके बिलमुकाबिल वो लोग जो अल्लाह ताला के माल और दौलत को हासिल करने के बाद खर्च नहीं करते, कंजूसी करते हैं, माल को जमा जमा करके रखते हैं, ऐसे लोगों के सिलसिले में फरिश्तों ने बददुआ दिए हैं। फरिश्तों की बददुआ से बचना चाहते हो तो माल खर्च करो मेरे भाइयों बहनों। फरिश्ते क्या कहते हैं, अल्लाहुम्मा आती मुमसिकन तलफा, या अल्लाह ये जो बंदा है बखील किस्म का, ये बंदा इस बंदे की माल और दौलत को हलाक और बर्बाद कर दे। अल्लाहु अकबर। फरिश्ते नूरानी मखलूक हमारे हक में अगर बददुआ करें तो भला बतलाइए, हमारी माल और दौलत में, हमारी कमाई में कहां से बरकत होगी, सोचने की जरूरत है। इसी तरीके से अरे भाइयों, सदका और खैरात करने के क्या क्या फवाइद हैं, मैं बहुत सारे फवाइद हैं, हमारे पास वक्त कम है, मैं बस कुछ फवाइद आपके सामने जिक्र करने की कोशिश करूंगा। अभी गर्मी का मौसम है, बहुत ज्यादा गर्मी है, हम लोग एसी में बैठे हुए हैं, फैन के नीचे बैठे हुए हैं, साए के नीचे बैठे हुए हैं। कयामत का दिन जरा सोच कर देखें, वो मंजर कैसा होगा, वो हौला की सूरज सर के ऊपर होगा, जरा सोच कर देखें वो अय्याम, वो माहौल कैसा होगा। ऐसे वक्त में अगर आप लोग इसी तरीके से एसी के नीचे बैठना चाहेंगे, साई के नीचे बैठना चाहेंगे, अल्लाह तबारक व तआला के अर्श के नीचे अगर साया चाहते हैं ना, तो सदका और खैरात का एहतिमाम करें। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, सबअतुन युज़िल्लुहुमुल्लाह, सात लोग ऐसे हैं, सात किस्म के लोग ऐसे हैं जिन्हें कल कयामत के दिन अल्लाह रब्बुल आलमीन अपने अर्श के नीचे साया अता फरमाएंगे। उसमें से एक कौन है मालूम, वरजुलुन तसद्दक बिसदकतिन फअख्फाहा हत्ता ला तअलम
شماله ما تنفق يمينه. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں وہ بندہ صدقہ اور خیرات کا اہتمام کرتا ہے, وہ بھی صدقہ کیسے کرتا ہے کسی کو معلوم نہیں ہوتا, اتنا آہستہ سے کسی کو معلوم ہوئے بغیر خاموشی کے ساتھ بغیر شوف کے بغیر ریاکاری کے اخلاص کی نیت کے ساتھ راتوں رات جو بندے غریب ہیں لاچار ہیں مجبور ہیں ان تک پہنچتا ہے, انہیں جو ضروریت کے سامان ہے وہ دے کر آ جاتا ہے. اور میں آپ کو مخفی طریقے سے سری طریقے سے صدقہ کرنے کا ایک اور ٹپس بتاؤں. آج کا دور ٹیکنالوجی کا دور ہے, کیو آر کوڈ ہے, جی پے ہے, فون پے ہے, آن لائن ٹرانزیکشن ہمارے پاس موجود ہے, ہم اپنے فون کے ذریعے سے آہستہ کے ساتھ کسی کو معلوم ہوئے بغیر اپنا فون اور ان کا اکاؤنٹ یہاں سے اس اکاؤنٹ سے اس اکاؤنٹ میں آہستہ سے ٹرانسفر ہو گیا, کسی کو معلوم بھی نہیں, اس طریقے سے سری طور پر ہم خرچ کر سکتے ہیں میرے بھائیو. اگر اس طریقے سے اگر ہم خرچ کریں گے تو انشاءاللہ اللہ رب العالمین ضرور ہمیں کل قیامت کے دن عرش کے نیچے سایہ عطا فرمائیں گے. یہ سب سے پہلا فائدہ ہے. دوسرا فائدہ سنیے, قرآن کہتا ہے ان الذین یتلون کتاب اللہ, وہ لوگ جو اللہ رب العالمین کی کتاب تلاوت کرتے ہیں, قرآن مجید پڑھتے ہیں, واقام الصلاۃ نماز قائم کرتے ہیں, وانفقوا مما رزقناہم, ہم نے تم کو جو کچھ عطا کیا ہے اس میں سے خرچ کرتے ہیں, سری طور پر, علانیہ طور پر, چھپے طور پر, کھلے طور پر, دونوں طریقے سے خرچ کرتے ہیں. دونوں طریقے سے خرچ کرنے کی اجازت ہے, دونوں طریقے سے خرچ کرتے ہیں. میرے بھائیوں یہ ایک ایسی تجارت ہے جس میں کبھی نقصان نہیں ہوگا. ہم لوگ بہت سارے بزنس کرتے ہیں, دنیا میں جو بزنس ہوتا ہے اس میں کبھی نقصان ہوگا کبھی فائدہ ہوگا, ہمیشہ فائدہ ہی فائدہ ہوگا ایسا نہیں کہہ سکتے گارنٹی کے ساتھ, مگر آپ کے اور اللہ کے درمیان یہ ایک ایسا رشتہ ہے, ایسا بزنس ہے, ایسی تجارت ہے جس میں کبھی نقصان نہیں ہوگا. اللہ رب العالمین فرماتے ہیں سرا علانیہ یرجون تجارت لن تبور, یہ ایک ایسی تجارت ہے جس میں گھاٹا ہی نہیں ہے. آپ اللہ کے راستے میں خرچ کرتے ہیں تو اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کا ساتھ چھوڑ دیں گے, آپ پر خرچ نہیں کریں گے, ایسا تو کبھی نہیں ہوگا میرے بھائیوں. آپ اللہ کی راہ میں خرچ کریں اور اللہ آپ کو برکت نہ دے اور اللہ آپ پر خرچ نہ کرے, ایسا نہیں ہوگا. آپ اللہ کی راہ میں خرچ کرتے ہیں تو اللہ رب العالمین ضرور آپ کو مزید نوازیں گے. تو یہ دوسرا فائدہ ہے. تیسرا فائدہ یہ ہے کہ گناہوں کی مغفرت کا عظیم ذریعہ ہے. ہم گزشتہ 11 مہینے میں بہت سارے گناہ کے کام کیے ہیں, بہت ساری نافرمانی کیے ہیں, وہ کام جو شریعت میں اجازت نہیں ہے ایسے ایسے کام کیے ہیں, اپنے گناہوں کو مٹانا چاہتے ہیں, اپنے گناہوں کو دھلنا چاہتے ہیں, تو اس حدیث پر عمل کیجئے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں الصدقۃ تطفی الخطیئۃ کما یطفی الماء النار, تمہارا صدقہ ایسے ہی بجھا دیتا ہے, تمہارے گناہوں کو ایسے ہی بجھا دیتا ہے جس طریقے سے آگ کو پانی بجھا دیتا ہے. سبحان اللہ, آگ جل رہی ہے, پانی لا کر ڈالیں گے تو آگ بجھ جائے گی نا. اسی طریقے سے تم نے جو گناہ کے کام کیے ہیں اگر اس کو دھونا چاہتے ہیں, اگر اس کو تمہارے اعمال نامے میں سے نکالنا چاہتے ہیں تو تم صدقہ اور خیرات کا اہتمام کریں, جس کی وجہ سے اللہ رب العالمین تمہارے سارے گناہوں کو معاف کر دیتے ہیں, اس کو دھل دیتے ہیں. اور اسی طریقے سے صدقہ اور خیرات کرنے کا چوتھا فائدہ سنیے. سبحان اللہ, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اگر ایک بات کہتے ہیں تو اس کی اتنی بڑی اہمیت ہوتی ہے دوسروں کے مقابلے میں. ایک آدمی کہتا ہے, ایک نارمل سا آدمی کہتا ہے, اس کے مقابلے میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث آ جاتی ہے, اللہ کے رسول کی ایک بات آ جاتی ہے, تو دونوں کے مقابلے میں اللہ کے رسول کی بات بہت سب سے عمدہ ہوتی ہے. اور اللہ کے رسول اگر قسم کھا کر کہیں تو اس میں مزید تقویت بڑھ جاتی ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں ثلاثۃن اقسم علیہن واحدثکم حدیثا فاحفظوه. کیا کہتے ہیں اللہ کے رسول, تین چیزوں کے سلسلے میں اللہ کے رسول قسم کھا کے کہتے ہیں,
तीन चीजों के सिलसिले में अल्लाह के रसूल कसम खा के कहते हैं, और जो सहाबी जिसे बता रहे थे उस सहाबी के पास अल्लाह के रसूल कहते हैं, वो हदीसुकुम हदीसन फहफजू, मैं जो बात कह रहा हूं उसको नोट कर लें, उसको महफूज कर लें। ये कहने के बाद अल्लाह के रसूल कहते हैं, मा नक़स मालु अब्दिन मिन सदका, तुम अगर अल्लाह के रास्ते में खर्च करोगी तो तुम्हारे माल में कभी भी कमी नहीं होगी, कभी भी कमी वाकई नहीं होगी। ये मैं अगर कहता तो झूठ होता, मेरे प्यारे नबी जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह की जुबान से निकले हुए अल्फाज हैं। इस पर हमारा ईमान होना चाहिए, इस पर हमारा अकीदा होना चाहिए। बहुत सारे लोग माल खर्च करते हुए डरते हैं, कहीं मैं गरीब ना हो जाऊं, कहीं मेरा माल घट ना जाए, डर होता है। अल्लाह के रसूल की बातों पर अगर यकीन हो, पुख्ता ईमान हो, तो बंदा खुले दिल के साथ सदका और खैरात का एहतमाम करता है। अगर ईमान ना हो, अकीदा मजबूत ना हो, तो बंदा खर्च नहीं करता है। अल्लाह के रसूल इतनी क्लियर स्टेटमेंट देते हैं, मा नक़स मालु अब्दिन मिन सदका, बंदा सदका और खैरात का एहतमाम करता है तो उसके माल में कभी कमी ही नहीं होती। सुभान अल्लाह। इसी तरीके से अल्लाह तबारक सदका का एक और फायदा, जो पांचवा फायदा मैं आपके सामने जिक्र कर रहा हूं, सदका अल्लाह ताला के गुस्से को ठंडा कर देता है। सुभान अल्लाह। कितने ही ऐसे काम होंगे जो हम अल्लाह को नाराज करने वाले काम किए होंगे, कितनी ही रातें हमारी ऐसी गुजरी होंगी जिसमें अल्लाह की नाफरमानी के काम हम किए होंगे, अल्लाह की नाफरमानी किए होंगे, अल्लाह को नाराज किए होंगे। अल्लाह हमसे अगर नाराज है तो भला बतलाइए कैसे हमें जन्नत तक पहुंच सकते हैं, कैसे कब्र के अजाब से बच सकते हैं, कयामत की होलनाकियों से कैसे बच सकते हैं। अल्लाह को, अल्लाह के गुस्से को ठंडा करना चाहते हैं, अल्लाह को राजी करना चाहते हैं, तो सदका और खैरात का एहतमाम करें। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, सहीहुल जामी की हदीस है, व सदकतु सिर तुतफिउ गज़बर रब्ब, तुम्हारा ये सिर्री तौर पर, छुपे तौर पर सदका करना, ये अल्लाह के गुस्से को ठंडा कर देता है। सुभान अल्लाह। मेरे भाइयों, अल्लाह अगर राजी हो जाए तो इससे बढ़कर क्या दौलत चाहिए। दुनिया में किसी किसी की राजी करते हैं, माँ बाप को राजी करते हैं, जिसके पास जिस ओनर है, जो ओनर के पास हम काम करते हैं उस ओनर को राजी करने के लिए कोशिश करते हैं। जरा सोचिए, अल्लाह अगर राजी हो जाए। सुभान अल्लाह। कुरान में कितनी जगह हम पढ़ते हैं, रज़ी अल्लाहु अन्हुम व रज़ू अन, सहाबा इकराम से अल्लाह राजी हो गए जो कि जन्नती हैं। अगर हमसे भी अल्लाह राजी हो जाए, हमारे सारे गुनाह माफ कर देंगे, कयामत के दिन हमें सक्सेस कर देंगे। और इसी तरीके से रमजान का महीना है, रमजान जैसी बाबरकत महीने में हम लोग रोजेदारों को इफ्तार करवाना चाहिए। मेरे भाइयों, अगर हम एक रोजा रखते हैं तो उस एक रोजे का जो सवाब है वो तो हमें मिल जाएगा। अगर हम रोजेदारों को, बहुत सारे रोजेदारों को खाना खिलाएंगे, खजूर फराहम करेंगे, उनके लिए जो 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 चीजें जरूरियां थे उसे अगर उन्हें फराहम करेंगे, तो अल्लाह रब्बुल आलमीन जितने रोजेदार को खाना खिलाएंगे उन सारे रोजेदारों का सवाब हमको आएगा। मेरे भाइयों, इस काम में आगे बढ़कर आए, ज्यादा से ज्यादा रोजेदारों को खिलाने की फिक्र करें। सऊदी अरब में ऐसा होता है, छोटा छोटा बच्चा जो बाहर से लोग आते हैं, हाजी उमरा करने के लिए जो लोग आते हैं, उनके हाथ पकड़ पकड़ कर, लीजिए खजूर खाइए, खजूर रख लीजिए, पानी रखिए, फराम करते देते रहते हैं, घर पर लेकर जाते हैं, मेहमान नवाजी करते हैं, इसलिए कि वो लोग रोजेदारों को खिलाने की अहमियत को जानते हैं। भाइयों, अगर हम भी इस हदीस को जान लेंगे ना, तो हम भी जरूर इसमें आगे बढ़कर आकर अपनी अपना हिस्सा लेंगे। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, मन फत्तर सौइमन कान लहू मिस्लु अजरिह, जो बंदा रोजेदारों को खाना खिलाता है, इफ्तार करवाता है, सहरी में उनके लिए खाने की चीजें फराहम करता है, कान लहू मिस्लु अजरिह, तो उस रोजेदार का जो सवाब होगा वो बराबर उस बंदे को आएगा। और इसी तरीके से अल्लाह के रसूल फरमाते हैं, डरने की जरूरत नहीं है,
जो बंदा खाता है उसके ईमान में, उसके अमल में, उसके सवाब में कमी हो जाएगी, डरने की जरूरत नहीं। अल्लाह के रसूल फरमाते हैं गैरा अन्नहु ला यनकुसु मिन अजरि सौइम, जो बंदा रोजेदार, जो बंदा खाना खिलाता है और जो बंदा उस रोजेदार खाना खाता है उसके अमल में थोड़ा भी कमी नहीं आएगी। तो मेरे भाइयों, रोजेदारों को खाना खिलाने का एहतिमाम हमारे पास ज्यादा होना चाहिए। और इसी तरीके से दुनिया में जीते जी कोई काम करते या ना करते, ये काम जरूर करके जाए। हम लोग यहां के जो बैंक अकाउंट्स हैं इसमें अपना अकाउंट ओपन करते हैं ना, इंडियन बैंक हो, केनरा बैंक हो, जो भी बैंक हो, हम अकाउंट ओपन करते हैं ना, उसमें अकाउंट रखते हैं ना, दुनिया में जीते जी आखिरत का अकाउंट बनाकर जाएं। वो कैसे? इसी को कहते हैं सदका जारिया। आपके मरने के बाद भी आपके खाते में, आपके अकाउंट में अमल आते रहे, सवाब आपको मिलता रहे, अजर आपको मिलता रहे, ऐसा अकाउंट जरूर बनाकर जाइए। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, सहाबी रसूल अबू हुरैरा रضي الله عنه है, इज़ा मात अल इंसान इनक़ता अनहु अमलुहु इल्ला मिन थलाथ, जो भी बंदा इंतकाल कर जाता है, वफात पा जाता है, उसके आमाल सारे कट दिए कट जाते हैं, मुनक़ते हो जाते हैं, उसका सिलसिला खत्म हो जाता है, उसके बाद वो कितना भी अमल करना चाहे अमल नहीं कर सकता। हाँ, तीन रास्ते ऐसे हैं जिसके जरिए से उसे नफा पहुंचता रहेगा, उसके अकाउंट में अमल और उसके अकाउंट में अजर सवाब आते रहेंगे। वो कैसे? सबसे पहला है उसमें से इल्ला मिन सदकतिन जारिया। हमारे पास बहुत सारे लोग बाहर से तशरीफ लाते हैं, मस्जिद के लिए चंदा वसूल करते हैं, मदरसों के लिए चंदा वसूल करते हैं। ऐसे नेक काम में हम लोगों को आगे बढ़कर आकर खर्च करना चाहिए, सदका और खैरात का इंतजाम होना चाहिए। अगर हम इस तरीके से सदका और खैरात करेंगे, सदका जारिया बनेगा, हम इंतकाल हो जाएंगे मगर कियामत तक जो लोग जिस मस्जिद में नमाज पढ़ेंगे, सजदा करते रहेंगे, उनका पूरा अजर सवाब आपको आएगा। और इसी तरीके से मदरसों में आप खर्च करेंगे, ये आपके लिए सदका जारिया बनेगा। वहां जितने तलबा पढ़ते हैं, कुरान की तिलावत करते हैं, वो सारा अजर सवाब आपको आएगा। और उन उलमाए किराम के जरिए से, उन हुफाज के जरिए से जितनी उम्मत मुस्लिमा को फायदा पहुंचेगा, वो सारा सवाब आपके खाते में आएगा। तो मेरे भाइयों, सदका जारिया की तरफ भी हमको तवज्जो देने की जरूरत है। इसी तरीके से इस महफिल में खवातीन भी हैं, तो मैं खवातीन से बड़े ही अदब और एहतराम के साथ गुजारिश करता हूं, अपील करता हूं, मर्दों के मुकाबले में खवातीन को सदका और खैरात के बाब में ज्यादा से ज्यादा आगे बढ़कर आना चाहे। क्यों क्यों भाई ऐसा? अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, अबू सईद अल खुदरी रजी अल्लाह अन्हु हदीस के रावी हैं, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चाहे वो ईद उल फितर का मौका हो, ईद उल अज़हा का मौका हो, अल्लाह के रसूल सहाबा इकराम के पास खिताब करने के बाद, बयान करने के बाद बाहर निकलते, फमर्रा अलन निसा, खवातीन के पास जाते, बोलते फकाल या महशरन निसा, ओ खवातीन की जमात, ओ औरतों की जमात, तसद्दकना, तुम सदका करो, तुम सदका का एहतमाम करो, क्योंकि फइन्नी रअयतुकुन अक्सर अहलिन नार, इसलिए कि मैंने तुमको जहन्नम की आग में ज्यादा देखा है। मेरे भाइयों, मेरी बहनों, खवातीन ज्यादा से ज्यादा सदका और खैरात का एहतमाम करना चाहिए, इसलिए कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खवातीन को जहन्नम में बहुत ज्यादा देखें। अगर जहन्नम की आग से अपने आप को छुटकारा करना चाहते हो, आजाद करना चाहते हो, उसमें से अपने आप को निकालना चाहती हो, तो आप सदका और खैरात का ज्यादा से ज्यादा एहतमाम करें। देखें क्या होता है, अल्लाह के रसूल कह दिए, अल्लाह के रसूल से सहाबिया सवाल करते हैं, क्या क्या वजह है, क्या रीजन है जिसकी वजह से खवातीन जहन्नम में बहुत ज्यादा है? अल्लाह के रसूल दो रीजन जिक्र करते हैं, तुक्सिरनल्लान। सबसे पहला रीजन क्या है मालूम? खवातीन
ज्यादा से ज्यादा सबो शितम करते हैं, लालतान करते हैं, बद्दुआ देते हैं। कितनी ख्वातीन हैं जो जुबान खोलने पर अपने बच्चों को बद्दुआ देते हैं। ख्वातीन से हम गुजारिश करते हैं अपने बच्चों को कभी बद्दुआ ना दे, किसी को बद्दुआ ना दे। हो सकता है वो दुआ की कबूलियत का वक्त हो और उसमें तुम्हारी दुआ कबूल हो जाए और बद्दुआ कबूल हो जाए, तो जीते जी अपने बच्चों को मरते हुए देखोगे, अपने बच्चों की सकरात की हालत देखोगे, अपने बच्चों के जनाजे को देखोगे। इसीलिए बच्चों को कभी बद्दुआ नहीं करना चाहिए। क्या बोलते हैं, तेरा बिजनेस मिट्टी में मिल जाए तो गारत हो जाए तो अच्छा ही नहीं रहना। ये सब कैसे जुमले हैं। अल्लाह हमारी ख्वातीन की हिफाजत फरमाए। सिर्फ ख्वातीन ही नहीं, हम लोगों को भी जो है इस मामले में हिफाजत करना चाहिए। और इसी तरीके से दूसरा रीजन अल्लाह के रसूल ने जिक्र किया, वो तकफुर नलाशीर, शोहरों की नाफरमानी करते हैं। शोहरों की नाफरमानी करके जहन्नम में है तो सदका और खैरात का एहतमाम करके अपने आप को जहन्नम से छुटकारा ले, अपने आप को आजाद कराएं। और इसी तरीके से जब ये बात अल्लाह के रसूल कह दिए तो उसके बाद सहाबी रसूल जो हदीस के रावी हैं वो कहते हैं फजअलना। देखें सहाबियां, उनके अंदर कितना जज्बा था, कितनी तड़प थी नेकियों के काम में आगे बढ़ने, सबकत ले जाने में कितना जज्बा था। देखिए वो लोग ऐसे ही अल्लाह के पसंदीदा बंदे नहीं बने, अल्लाह ताला उनसे ऐसे ही राजी नहीं हुआ। बहुत सारी कुर्बानियां दी हैं, अगर हम भी कुर्बानी देंगे तो अल्लाह रब्बुल आलमीन हमसे भी राजी होंगे। हदीस के रावी कहते हैं ये सुनना ही था, अल्लाह के रसूल के जुबान से ये सुनना ही था, फजालना ये तसद्दुकना मिन हुलीकिहिन्ना। सुभान अल्लाह, खवातीन सदका करने के लिए आगे बढ़ कर आए। हदीस में अल्फाज जिक्र हैं बिलाल रजी अल्लाह अन्हु अल्लाह के रसूल के साथ में आए थे, अपना दामन खोले थे, चादर फैलाए थे, खवातीन लाकर अपनी सोने कंगन जेवरात सारी चीजें लाकर बिलाल रजी अल्लाह अन्हु के कपड़े में चादर में लाकर डाल दिए। क्या मकसद था, क्या रीजन था? एक ही एक मकसद था, जहन्नम से छुटकारा पाना। ये छोटी सी मामूली सी गर्मी हमें सहानी नहीं होता, कयामत की गर्मी कैसे सहाएंगे। तो मेरे माओ और बहनों, अल्लाह रब्बुल आलमीन जो माल हमें अता किए हैं, इस माल को अगर हम खर्च ना करेंगे, खर्च नहीं करेंगे तो ये हमारे हक में वबाले जान बन सकता है। देखें अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं जो भी बंदा इंतकाल होता है कयामत के दिन उठाया जाएगा, चार सवालों के जवाब दिए बगैर उसके पैर नहीं हिलेंगे। उसमें से एक क्या है मालूम, वअन मालिही मिन अयन इक्तसबहु फीमा अनफकहु, तुमने माल कहां से कमाया और कैसे खर्च किया। आज हम लोग पैसे उड़ाते हैं ना, इसराफ करते हैं ना, अल्लाह की राह में खर्च करने के लिए ऐलान करें तो कितने लोग हम में से आगे बढ़कर आते हैं। वही अगर हमारी शादियों में, हमारे अपने खर्च में, हमने अपने घर घर के सिस्टम में कितने पैसे उड़ाते हैं, तो हम लोगों को अल्लाह की राह में खर्च करने के लिए दिल खोलना चाहिए। और इसी तरीके से यह रमजान का महीना जाती तरबियत का महीना है, इसमें अपने आप की इस्लाह करें, इसमें अपने आप को अल्लाह रब्बुल आलमीन को राजी करने के लिए कोशिश करें, अल्लाह रब्बुल आलमीन से तौबा और इस्तिग़फ़ार का ज्यादा से ज्यादा अहतमाम करें। ऐसा ना हो कि रमजान का महीना गुजर जाए और अल्लाह रब्बुल आलमीन आपको माफ ना करें, आप मग़फ़िरत ना तलब करें, ऐसा कभी नहीं होना चाहिए। मेरे भाइयों, हम बहुत सारे गुनाह के काम करते रहते हैं, इन सब की माफी तलाफी होना है तो अल्लाह रब्बुल आलमीन के पास अपने दोनों हाथ उठाकर गिड़गिड़ाएं, रोएं। सहर के वक्त में हम लोग बहुत वक्त बेकार करते हैं, खाने पकाने में, टीवी देखने में, मोबाइल फोन देखने में, सोशल मीडिया में। सहर का वक्त कैसा वक्त है मालूम, वबिल असहारि हुम यस्तगफिरून, अल्लाह के बंदे वो हैं जो सहर के वक्त में इस्तिगफार करते हैं, अल्लाह के पास माफी मांगते हैं, तौबा और इस्तिगफार करते हैं।
तो अपना जायज़ा लेना चाहिए, अपने नफ्स की इस्लाह की कोशिश करनी चाहिए। अल्लाह रब्बुल आलमीन से हम दुआ करते हैं कि अल्लाह रब्बुल आलमीन मुझे और आपको कहने सुनने से ज़्यादा अमल की नेक तौफीक अता फरमाए, सदका और खैरात ज़्यादा से ज़्यादा करने और अल्लाह की रज़ा को पाने की कोशिश करनी चाहिए। अल्लाह रब्बुल आलमीन हम सब के सदका और खैरात को कबूल फरमाए, अल्लाह रब्बुल आलमीन हम सब के ज़कात के कर्ज करने को कबूल फरमाए। अल्लाह रब्बुल आलमीन हम में से जो लोग कर्ज में मुब्तला हैं उनके कर्ज को अल्लाह दूर करें, और हम में से जो लोग शिर्क व बिदअत में मुलविस हैं अल्लाह ताला उन सब को शिर्क व बिदअत से दूर करे, बचाए और ये तौहीद की दौलत से मालामाल फरमाए। बारकल्लाहु लना व लकुम फिल कुरान अल अज़ीम व नफ़अना व इय्याकुम बिमा फीह मिन अल आयात व ज़िक्र अल हकीम इन्नहु तआला जवादुन करीम मलिकुन बर्रुफ रहीम व रब्बुन हलीम।